हमने कार बनाया और यहाँ पर पूरे कार बना दिया और यहाँ पर हम देखते हैं। तो दोस्तों जो भी बंदा नया आ रहा है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों। और हमारे साथ सफाई पे जाके मिलते हैं सामने वाले सामने से आगे हमारी टीम और पीछे बेस्ट फ्रेंड हमारा, तो इसके पीछे देखते हैं क्या होगा हमारे सामने। ओ भाई क्या हो गया भाई, तो ट्रैक्टर इधर कैसे गया यार, ये क्या कर दिया मैंने। अरे भाई ये कौन आ गया भाई, जल्दी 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 हमारा भाई। और अभी देखते हैं क्या होता है भाई, ये गेम कौन सा है, मुझे समझ नहीं आ रहा, क्या करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा बने रहिए मेरी वीडियो के अंदर।